यह उस दिन की बात है। मैं अपने घोड़े पर बैठकर नदी किनारे टट्टी करने जा रहा था। आज घर में मन नहीं लग रहा। मैं बाहर जाकर टट्टी करना चाहता हूँ, बिल्कुल अकेला। एक मिनट, वापस आ, वापस आ। अब क्या हुआ? तू घोड़े पे बैठ के टट्टी करने क्यों जाता है? बस ये समझ लो कि ऊंचे लोग और ऊंची पसंद। लीचड़ आदमी, तो क्या तेरे घर में संडास नहीं है? संडास में सब कैद कैद सा लगता है। चार दीवारी के भीतर ख्यालों को आज़ादी मिल ही नहीं पाती जो खुले में टट्टी करने में मिलती है। खुले में टट्टी कर करके ही तो मैं आज इतना बड़ा कविराज बना हूँ। लेकिन तब तो तू खेत में भी जा सकता है, तो तू खेत में क्यों नहीं जाता? गया था एक बार गन्ने के खेत में, लेकिन कोई गन्ना काट के ले गया और मैं वहीं बैठ गया। ओए माँ, तब तो बड़ा दर्द हुआ होगा। हाँ, वो दर्द मुझे आज तक याद है। इसलिए मैं तो अक्सर पटरी किनारे जाता हूँ। मैं भी एक बार पटरी किनारे गया था, लेकिन तभी आकाशवाणी हो गई। क्या थी वो आकाशवाणी? पटरी किनारे हगने वालों, एक बात ध्यान रखना, रोज तुम अपने हाथों से गांड धोते हो। कहीं ऐसा ना हो कि ट्रेन आ जाए और तुम अपनी गांड से ही हाथ धो बैठो। सभी को अपनी गांडें प्यारी होती है, और नदी किनारे तो पानी भी नहीं ले जाना पड़ता, वहीं से लो और धो लो। हे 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 हे। बिल्कुल ठीक है, अब वापस जा और सब कुछ मुझको शुरू से बता। टट्टी करने के बाद मैं वहीं बैठकर घंटों तक शांति से कविता लिखता हूँ। आज की कविता का नाम है मेरे प्यारे टट्टी के टीले। मेरे प्यारे टट्टी के टीले के चुन चुन के बनाए मैंने टट्टी के टीले। कुछ थे सूखे और कुछ थे गीले, काले थे कुछ और कुछ थे पीले। मेरे प्यारे टट्टी के टीले, मेरे प्यारे टट्टी के टीले के रोज बनाता हूँ मैं ये टट्टी के टीले। लाल नीले हरे और पीले, आड़े तिरछे और कुछ नुकीले। मेरे प्यारे टट्टी के टीले, उफ ये मेरे टट्टी के टीले। क्या पता कल हगने को मिले या ना मिले, इसलिए खुल के हग ले तू, जिंदगी तू जी ले। ये है मेरे टट्टी के फूल जो हैं बड़े नशीले। मेरे प्यारे टट्टी के टीले, मेरे प्यारे टट्टी के टीले। मैं कविता लिख ही रहा था कि मैंने देखा कि एक लड़की नदी किनारे बेहोश पड़ी है, कुत्ते की। फिर मैं तुरंत भाग के उसके पास गया और मैंने कहा, सुनिए मैंने टट्टी कर ली, क्या आपने भी कर ली? सुनिए मैंने टट्टी कर ली, क्या आपने भी कर ली? लेकिन वो कुछ बोली ही नहीं। अगर बेहोश है तो बोलेगी कहाँ से चूतिए? जरूर टट्टी करने गई होगी, और जब टट्टी नहीं आई तो बेहोश हो गई होगी। फिर मैं उसे उठा के अपने घर ले गया। अरे भैया, आप ये क्या उठा लाए हमारे घर में? नदी किनारे टट्टी करने आई थी और वहीं पर बेहोश हो गई। अब आपकी हवस इतनी बढ़ चुकी है कि आप लड़कियों को घर में लाने लगे हो। चुप हो जा, एक मारूंगा तो पट्टी कर देगी। ये भाभी है तेरी। यही शब्द बोलकर तूने सबसे बड़ी गलती कर दी। तूने उसको भाभी बोलकर अपने परिवार का सदस्य बना दिया, और आत्मा को तेरे घर में घुसने का सीधा रास्ता मिल गया। खाला कैसी है वो अब? खा तो सब कुछ रही है बेटा, निकाल का छूना रही। ऐसे तो हमारे घर का सारा खाना खत्म हो जाएगा खाला। मुझे भी यही चिंता सता रही है बेटा। फिर एक दिन उसे होश आया और मेरे पास अचानक आके बोली, मुझे टट्टी जाना है। मुझे टट्टी जाना है। तो चले जाइए संडास में। लेकिन मुझे तो खुले में जाना पसंद है। में जाना पसंद है। में जाना पसंद है। में जाना पसंद है। उसकी आदतें बिल्कुल मेरी जैसी थी। ये सब देख के मुझे उससे प्यार हो गया। फिर क्या हुआ? फिर वो बोली कि आप भी चलिए ना मेरे साथ। जी बेशक। अकेले में टट्टी करना बहुत ही बोरिंग काम है, लेकिन अगर टट्टी करते वक्त कोई हमसफ़र मिल जाए तो टट्टी का वो भी पता ही नहीं चलता। और अगर रात में टट्टी करते वक्त लालटेन साथ में हो तो बिल्कुल कैंडल लाइट देना जैसा लगता है, और अंधेरे में लोटा घूमने की दिक्कत भी नहीं रहती है ना? जी बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन मेरी टट्टी तो रुक गई। ऐसे कैसे रुक गई? वही मुझे भी समझ में नहीं आया। शायद कब्ज के कारण।
और फिर एक दिन ऐसा आया। मैं आपकी इस आदत से परेशान हो चुकी हूँ भैया। मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि खुले में टट्टी करना बंद करिए, संडास का इस्तेमाल करना सीखिए भैया, लेकिन आप एक ही सुनते ही नहीं। तुम भी हगते थे हम भी हगते थे, मिलके हगने लगे। तुम भी हगते थे हम भी हगते थे, मिलके हगने लगे। एक जैसे थे दोनों के टाइम, मिलके हगने लगे। टट्टी करने जाते हैं, लोटा लेके जाते हैं, टट्टी करके हम तो घर लौट आते हैं। कायम चूरन खाते हैं, बवासीर भगाते हैं, टट्टी करके हम तो घर लौट आते हैं। जिसने मेरे गाने को टट्टी से भर दिया उसका नाम तो टट्टीता ही होना चाहिए। टट्टीता जी बहुत अच्छा नाम है। भैया मैंने कहा था ना, ये जहाँ से खाती है वहीं से निकालती है। मैंने कहा था ना भैया।